ये जो मोबाइल की बीप साउंड है लोगों को परेशान करके रख दिया है, जो है पूरा डिस्टर्ब करके रख दिया है। कहने का मतलब साफ है दोस्तों, बीप साउंड आपके मोबाइल में बार बार बज रहा है। कभी 2 मिनट में बजता है, कभी 3 मिनट में बजता है, कभी तो ऐसा ऐसा होता है कि बार बार बजता ही रहता है। और अब जो है क्या होता ये है कि जब बीप साउंड बजता है दोस्तों, आप कहीं पर भी घुस जाए मोबाइल के, चाहे आप वीडियो प्ले कर रहे हो, चाहे जो भी कर रहे हो, जो भी काम कर रहे हो, जैसे ही बीप साउंड बजेगा दोस्तों आपको रिडायरेक्ट कर देगा सीधा जो है होम पेज पे। इस प्रकार से कर देगा, ठीक है। मैं जो है कहाँ पर था, यहाँ पर था, सेटिंग पे था, ठीक है। सेटिंग पे था और सेटिंग पे जैसे बीप साउंड बजेगा दोस्तों आपको रिडायरेक्ट कर देगा यहाँ होम पे। इस प्रकार से होता रहता है। अगर आपको भी ये परेशानी हो रही है और जो है इस प्रकार से आपका भी मोबाइल में बीप साउंड बज रहा है, तो वीडियो को आप फटाफट से लाइक करना, और लाइक करने के साथ साथ चैनल पे पहली बार आए हो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल करके जरूर से प्रेस करना। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोग बताते हैं जो बीप साउंड बजती है आखिर बजती क्यों है। देखिए दोस्तों, आपकी जो साउंड की प्रॉब्लम है, बहुत सारे दोस्तों ने कहा है कि हमें जो है बहुत परेशानी होती है, और जो है मैंने इसके बारे में ऑलरेडी मैं जो है करीबन 3 साल से वीडियो अपलोड कर रहा हूं। तो मैंने जो है 2 साल पहले भी एक वीडियो अपलोड किया था। उस वीडियो को आपने देखा, देखने के बाद दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। और उसके बाद दोस्तों अगले साल 2022 में भी मैंने 2-3 वीडियो अपलोड किया। उस वीडियो को आप लोगों ने नहीं देखा, अगर देख भी लिया होगा और प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ, तो इस वीडियो के माध्यम से आपका जो प्रॉब्लम है, चाहे आपका मोबाइल कोई सा भी हो, ठीक है, आपको मोबाइल से मतलब नहीं, आपके बीप साउंड से मतलब है। आपको बीप साउंड बंद करना है। फिलहाल दोस्तों सेटिंग जो बताऊंगा वो सेटिंग आपको पास आपके मोबाइल में होनी चाहिए। अगर नहीं मिलता है तो हमें जो है नीचे कमेंट सेक्शन में एक बार बताइएगा कि कौन सा मोबाइल है, कौन सा मॉडल है, ये जो है लिख के जरूर बताइएगा। तो आपकी जो प्रॉब्लम है वो जो है हम जल्दी ठीक करने की कोशिश करेंगे और उसके लिए अलग से तरीका ढूंढ के लाएंगे। फिलहाल दोस्तों एक बार इस वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा। कंप्लीट देखने के बाद आपकी जो बीप साउंड प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। फिलहाल दोस्तों बीप साउंड बंद करने के लिए दोस्तों सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, हम मोबाइल के सेटिंग पे यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, मोबाइल जैसे कि दोस्तों यहाँ पर हम बैक कर लेते हैं और सेटिंग पे चलते हैं। सेटिंग पे आ गए। सेटिंग पे आने के बाद दोस्तों सबसे जो बड़ी प्रॉब्लम होती है, बहुत सारे दोस्तों का कहना है कि हमें जो ये प्रॉब्लम हो रही है। देखिए दोस्तों, अगर आप जो है किसी भी, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर किसी भी चैनल हो गया, या तो दोस्तों चैनल हो गया, और जैसे कि दोस्तों चैनल हो गया, या तो कोई साइट हो गया, या दोस्तों कोई भी एप्लीकेशन हो गया, जैसे आप इंस्टॉल करते हैं तो वो जो है क्या होता है दोस्तों, आप लोग उसका नोटिफिकेशन को ऑन करके रखते हैं, ठीक है। नोटिफिकेशन को ऑन करके रखते हैं, जो है नोटिफिकेशन जैसे ही आता है दोस्तों आपका जो है साउंड बजने लगता है, ठीक है। जब भी कोई मैसेज आता है, फ्लैश मैसेज आता है, तो आपके साउंड बजने लगता है, और ऊपर स्टेटस बार में इधर देखने को मिल जाता है। जहाँ पर मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो इसका शो हो रहा है, तो यहाँ पर जो है बहुत सारे दोस्तों का शो होने लगता है, और जो है बहुत सारे भर भर के आता रहता है नोटिफिकेशन, बार बार आता रहता है। जैसे ही नेट ऑन करोगे ये नोटिफिकेशन आता रहता है। ये तो हो गया नेट का। लेकिन दोस्तों आप लोगों को बीप साउंड जो बज रहा है उसके बारे में बताएंगे। फिलहाल दोस्तों वीडियो आप कंप्लीट देखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमें जो है क्या करना है, अगर आपके मोबाइल में इस प्रकार से जो है नोटिफिकेशन बार बार आके यहाँ पर भर जाता है और जो है बार बार बजता रहता है, इस प्रॉब्लम को पहले सॉल्व करते हैं। उसके बाद आपकी बीप साउंड जो प्रॉब्लम होती है उसको सॉल्व करेंगे। तो जो आपकी बीप साउंड प्रॉब्लम है वो जो सॉल्व करने वाला है, तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, जो सेटिंग पे आ जाना है। सेटिंग पे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन हमें देखने को मिल रहा है, नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार। स्टेटस बार, जैसे दोस्तों स्टेटस बार के बारे में बताया आप लोगों को कि जैसे ऊपर की तरफ से खींचेंगे तो यहाँ पर स्टेटस बार देखने को मिल जाता है। तो अभी मेरा एक ही मैं जो पूरा बंद करके रखता हूँ, और जो है मेरे को जो प्रॉब्लम हुई, देखिए दोस्तों यहाँ पर जो प्रॉब्लम हुई उसके बारे में बता देता हूँ। सबसे पहले मैं जो वीडियो रिकॉर्डिंग करता हूँ, जैसे वीडियो बनाता हूँ, वीडियो रिकॉर्डिंग करता हूँ, कैमरा ऑन करता हूँ, या दोस्तों स्क्रीन रिकॉर्डिंग करता हूँ, तो जो है होता यह था कि जो है जब भी मैं वीडियो शूट करता था तो सीधा होम पेज इस प्रकार से रिडायरेक्ट कर देता था, ठीक है। तो मेरे को बहुत परेशानी हुई, और इसकी प्रॉब्लम के बारे में मैंने 3 साल पहले ढूंढ निकलता। इसके बारे में मैंने 3 साल पहले भी वीडियो बनाया था, ठीक है। तो उस वीडियो को आपने नहीं देखा तो उस वीडियो को एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। उस वीडियो को देख लेंगे तो वो भी उसमें जो है अलग से जो है बताया गया है कि जो है आज जो बताने वाला हूँ उससे डिफरेंस तरीका से मैंने उस वीडियो के माध्यम से बताया है। तो सारा वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आई बटन में दे देंगे, वहाँ से जाके आप देख लेना, ठीक है। तो फिलहाल दोस्तों अभी जो है काम करने वाले हैं, सेटिंग पे आए हैं। सेटिंग पे आने के बाद नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार पे क्लिक करेंगे, और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं नोटिफिकेशन जो भेजता है, हमें जो नोटिफिकेशन आता है दोस्तों यहाँ से जो है आता है, देख सकते हैं ऐप एंड यहाँ पर ऐप नोटिफिकेशन मैनेजमेंट करके लिखा हुआ है। इस पर हमें क्लिक कर देना है, और क्लिक करने के बाद दोस्तों देखेंगे कि यहाँ पर आपके जितने भी सारे एप्लीकेशन होंगे, ठीक है, जितने भी सारे एप्लीकेशन हैं वो सारा लोड हो रहा है, यहाँ पर लोडिंग दे रहा है। तब तो वेट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले नोटिफिकेशन आता है, जिसका भी नोटिफिकेशन आता है देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारा। जैसे क्रोम में, अगर क्रोम में आप कहीं
क्रोम खोलते हैं तो कोई जगह जो है परमिशन मांगता है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने सारा चीज़ को क्लोज करके रखा हुआ है, ठीक है, सारा चीज़ क्लोज करके रखा है, मेरे को किसी प्रकार का नोटिफिकेशन नहीं आता, ठीक है। तो मैंने जितने भी एप्लीकेशन है यहाँ पर मेरे फ़ोन में एप्लीकेशन है, सारा चीज़ का मैंने नोटिफिकेशन को जो है बंद करके रखा है। तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों एग्जाम्पल के तौर पर मैं जो है एक जो है ले लेता हूँ यहाँ पर, जो यहाँ पर लेता हूँ ब्राउजर एक ले लेता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर नोटिफिकेशन अलाउ है, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं नोटिफिकेशन अलाउ है और ये जो है बज रहा होगा, ठीक है। जब भी नोटिफिकेशन आएगा बजेगा, जब बजेगा टिंग टांग टुंग टुंग करेगा, या तो दोस्तों यहाँ पर फ्लैश मैसेज दिखाई देगा, ऊपर के स्टेटस बार में यहाँ पर दिखाई देगा जब भी नोटिफिकेशन आएगा, तो इसको आपको बंद कर देना है। तो आपके जो भी एप्लीकेशन है जो इस प्रकार से यहाँ पर स्टेटस बार में दिखाई देते हैं, सारे के सारे को यहाँ से आप क्लोज कर देंगे। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर एप्लीकेशन में क्लिक करें, इस प्रकार से रहेगा, तो आपको इस प्रकार से कर लेना है, बंद कर लेना है। तो ये जो नोटिफिकेशन हो जाएगा बंद। अब चलिए दोस्तों, आपके जो बीप साउंड प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करते हैं। बीप साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम सीधा होम पे आ गए। अब होम पे आने के बाद दोस्तों आपको सारे एप्लीकेशन को सबसे पहले तो बंद कर देना है। जो नोटिफिकेशन बार में जो है जो नोटिफिकेशन आ रहा है उसका भी आवाज़ हो सकता है, उससे भी आप परेशान हो गए हो, तो उसको बंद कर देना है। फिलहाल दोस्तों अब जो है बीप साउंड को बंद करने वाला है। बीप साउंड को बंद करने के लिए दोस्तों यहाँ पर जो है क्या करना होगा, अपने जो कॉल करते हैं जहाँ से आप उस पर क्लिक कर देना है। जो कॉल करते हैं वहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नंबर सबको दिखाई देगा, ठीक है, नंबर सबको दिखाई देगा। आपको शायद तक ब्लर देखने को मिलेगा, ठीक है, ब्लर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर एक 3 डॉट का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर एक एडिट का ऑप्शन दिख रहा है, बगल में 3 डॉट का ऑप्शन दिख रहा है, इसी पर क्लिक कर देना, 3 डॉट पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों इसका जो यहाँ पर ब्लॉक कॉल्स लिखा है और कॉल सेटिंग करके लिखा हुआ है, तो हमें जो है कॉल सेटिंग पे चले जाना है, हमें जो सेटिंग करना है। अब देखिए दोस्तों, आपको कॉल सेटिंग में क्या करना है, अब इसकी क्या काम है। तो यहाँ पर दोस्तों आप स्क्रॉल करेंगे, आपने 2 सिम यूज़ किया है या तो एक ही सिम यूज़ किया है, ये मेरे को तो मालूम नहीं। आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि आप 2 सिम यूज़ करते हैं, कौन कौन सा सिम यूज़ करते हैं, ये हमें नीचे कमेंट सेक्शन में एक बार जरूर बता दीजिएगा। फिलहाल दोस्तों मैं जो है 2 सिम यूज़ करता हूँ, एक तो जो है यहाँ पर जियो का सिम यूज़ करता हूँ और दूसरा में जो है मैं यूज़ करता हूँ वोडाफोन आइडिया का। यहाँ पर कहने का मतलब VI का सिम यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पर VI का सिम यूज़ करता हूँ, तो यहाँ पर देख सकते हैं हमें जो एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसे स्क्रॉल करेंगे दोस्तों, इधर स्क्रॉल करेंगे नीचे की तरफ, इधर कुछ नहीं करना है, आपको नीचे सीधे सीधे चले आना है। तो यहाँ पर आपको मिलेगा सिम टूल किट करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं सिम टूल किट करके लिखा हुआ है, बगल में आपको नंबर देखने को मिल रहा होगा, फिलहाल ब्लर है, ठीक है। तो यहाँ पर सिम टूल किट्स का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर हमें नीचे देख सकते हैं, नीचे में भी हमें जो है सिम टूल किट्स का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं नीचे सिम टूल किट्स का ऑप्शन देखने को, इसी पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक कर देंगे दोस्तों, आपके सामने इस प्रकार से जो है ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो है आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा, बहुत सारा जो है लिखा पढ़ा हुआ है। तो यहाँ पर सबसे पहले ऊपर में आपको देखने को मिल रहा है आइडिया फ्लैश करके लिखा हुआ है, ठीक है। ये आपका VI हो सकता है, या तो जो है आपका दूसरा हो सकता है। ये जो लिखा हुआ है इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक कर देंगे दोस्तों, यहाँ पर जो है 3-4 ऑप्शन और दिखाई देंगे, ठीक है। यहाँ पर 3-4 ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ पर जो एक्टिवेशन लिखा हुआ है, ठीक है, एक्टिवेशन लिखा हुआ है सबसे पहले नंबर पे, देखेंगे ध्यान से, एक्टिवेशन लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो है फिर से जो है आपको करना क्या हुआ है, नीचे आपको डीएक्टिवेट करके लिखा हुआ है, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पर जो है डीएक्टिवेट आइडिया फ्लैश डीएक्टिवेट हो जाएगा। यहाँ पर ओके पे क्लिक करना है। ये जो आपको काम करना है नेटवर्क में रख काम करना है। यहाँ पर मेरा फिलहाल नेटवर्क नहीं आ रहा है, तो आपको क्या करना है, मैं तो ऑलरेडी बंद कर चुका हूँ, तो आपको बताने के लिए जो है यहाँ पर आया हूँ। तो आपको करना क्या है, डीएक्टिवेट कर देना है। डीएक्टिवेट कर देंगे दोस्तों, तो आपकी जो फ्लैश मैसेज बार बार जो है बज रही है, 2 मिनट 3 मिनट 5 सेकंड 10 सेकंड में फ्लैश मैसेज बज रही है, जो मैसेज आता है फ्लैश मैसेज आता है, मैसेज तो आ जाएगा, लेकिन आपको जो है आवाज़ आ रही है जो यहाँ से डायरेक्ट बेक हो जाता है, वो सिस्टम आपका हट जाएगा। और जैसे ही हट जाएगा दोस्तों, आपको जो है किसी प्रकार का कोई परेशानी नहीं होगा। और आप जो परेशान हो रहे हैं, जो आपकी जो बीप साउंड हो रही है, बज रही है, उससे आप परेशान हो रहे हैं, तो जो है वो परेशानी दूर हो जाएगी। फिलहाल दोस्तों ये तो सेटिंग बता दी है हमने। और बहुत सारे दोस्तों का कहना है कि उनकी जो मोबाइल है उनकी जो सिम है VI का होगा। VI में ये प्रॉब्लम ज़्यादातर देखने को मिलता है, और एयरटेल में तो उतना देखने को नहीं मिलता है, और यही जियो में भी देखने को नहीं मिलता है। फिलहाल दोस्तों आप लोगों को ये परेशानी देखने को मिल रही है, और बहुत सारे दोस्त अभी जो है नया मोबाइल खरीदे हैं, उन लोगों को तो ज़्यादा परेशानी होती है, क्योंकि दोस्तों वो लोग नया मोबाइल लाते हैं, साथ में जो है एक नया सिम कार्ड भी ले आते हैं, और सिम कार्ड लाने के बाद दोस्तों ये परेशानी होती रहती है। तो जो दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपको ये सेटिंग सारी चीज़ कर लेना है। करने के बाद आपका बीप साउंड बंद हो जाएगा। तो बस यही जानकारी देनी थी। तो उम्मीद करते हैं सारी जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, में तमाम दोस्तों के साथ शेयर करना। अगर मन में भी कोई सवाल हो रहा हो तो नीचे हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहो, सलामत रहो।